के वात पित्त कफ तीनों को बैलेंस करने के लिए आज एक बहुत सिंपल मुद्रा बतलाने जा रही हूँ, जिसे आप डेली बेसिस पे कैसे और कितना समय करें ये जानें। हम बात कर रहे हैं मुकुल मुद्रा की। मुकुल मुद्रा को लगाने के लिए आपके सभी फिंगर के टिप को अंगूठे के टिप से टच करना है इस प्रकार से, और इसे पूरे दिन भर में 10 से 15 मिनट लगाना है। किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ के हाथों को घुटनों पर रखें मुद्रा बना के, और पूरा ध्यान आपका ब्रीथिंग पर होना चाहिए। पर जब भी आप मुद्रा का अभ्यास करें एक बार सलाह जरूर लें स्पेशलिस्ट से।